ભારે વરસાદને લઈ મુંબઈ અમદાવાદ હાઇવે પર નવસારી પાસે બંધ થતાં સુરત હજીરા સહિતના વિસ્તારોમાંથી ભાટિયા ટોલ નાકા પરથી પસાર થતા વાહનોને પોલીસ દ્વારા અટકાવી દેવાયા છે સુરત સહિત સમગ્ર રાજ્યમાં ભારે મેઘ ખાંગા થયા છે હવામાન વિભાગની આગાહી વચ્ચે દક્ષિણ ગુજરાતના નવસારી અને વલસાડ પર તો જાણે આફત આવી ગઈ હોય તેવા દ્રશ્યો પણ જોવા મળી રહ્યા છે હાલમાં ચીખલી સહિતના હાઇવે પર વરસાદી પાણી ફરી વળ્યા છે ત્યારે સુરતથી જતા વાહનોને પણ અટકાવવામાં આવ્યા છે બાટિયા ચેકપોસ્ટ પર પોલીસ દ્વારા નવસારીથી મુંબઈ જતા વાહનોને અટકાવ્યા છે હાલમાં વાહનો ન લઈ જવા વાહન ચાલકોને અપીલ પણ કરાઈ છે કારણ કે ત્યાં રોડ પર પાણી ફરી વળ્યા છે आज जो काफ़ी बारिश हो रही है और उसके वजह से जो मुंबई हाईवे अभी चीखली से बंद है जहाँ पर ज़्यादा पानी होने की वजह से पूरा हाईवे मतलब जो क्लोज़ हो रहा है उसके हिसाब से ट्रैफिक जाम की समस्या ना हो इसके हिसाब से अपने मेहरबान सीबी साहब सूरज साहब ने के सूचना के हिसाब से आज रोज हमने यहाँ पर जो अपने भाटिया चेक पोस्ट पर खड़े हैं लोग वरियाओ और आगे से लोग आ रहे हैं जीआईडीसी से आ रहे हैं और हजीरा चेक पोस्ट हजीरा से आ रहे हैं उसको विनंती भी की गई है कि अभी अपना ट्रैक और सब सामान जाने के लिए गाड़ियाँ थोड़ी देर रोक दी जाए ताकि हाईवे जो है बिल्कुल क्लोज है आगे और उसको दिक्कत ना रहे और आम लोगों को जो यहाँ से जा रहे हैं अपने काम के लिए या किसी और के लिए तो उसको दिक्कत ना आए और परेशानी ना हो इसके हिसाब से हमने भाटिया चेक पोस्ट से ट्रैफिक पुलिस सूरत सिटी ने आ, मिलकर और सूरत सिटी पुलिस ने मिलकर यहाँ पर से आ, जो लोग डाइवर्जन डाइवर्जन भी करवा रहा है और जो आगे जाने वाले लोग हैं जैसे ट्रक और बड़े ट्रक जो बिजनेस के हिसाब से अपने जा रहे हैं तो उनको साइड में पार्क करके आगे मुश्किल न हो वो कार्यवाही यहाँ पर हो रही है सूरत सहित समग्र दक्षिण गुजरात में अविरत मेघमेर ने लैने जनजीवन अस्तव्यस्तवा पाई है हाईवे पर पानी फरी वर्ता जनजीवन खोरवायू है अजर कुर्सी हर्षद सेटा